नज़ारा देख आपको लगेगा कि आप दिल्ली चंडीगढ़ के बिजी रोड पर हैं, लेकिन जनाब यह सिरसा की सड़कों का हाल है। नमस्कार, मैं हूं सोनी खत्री। आप देख रहे हैं खबर फोकस, हर खबर पर फोकस। इस वक्त हम आपको शहर के शिव चौक के पास की सीधी तस्वीरें दिखा रहे हैं, जहां सड़कों पर वाहनों की लंबी लंबी कतारें लगी हुई हैं और वाहन चालक धैर्य की परीक्षा देते नजर आ रहे हैं। शहर के बीचों बीच से होकर गुजरने वाली बसें भी इस भारी ट्रैफिक के जाम में फंस चुकी हैं। वहीं आम लोगों की आवाज है कि आखिर उन्हें कब जाम से निजात मिल पाएगी। रोजमर्रा की जिंदगी बुरी तरह से प्रभावित हो चुकी है और लोग समय पर अपने गंतव्य तक नहीं पहुंच पा रहे हैं। अब सबसे बड़ा सवाल यह है कि प्रशासन कब और कैसे शहर को इस भीषण ट्रैफिक जाम से निजात दिलवा पाएगा।